التماس دعا بر ظهور ولی رضو سما بسم الله الرحمن الرحیم اللهم قل لوليك الحجة بن الحسن العسكري عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا بسم الله الرحمن الرحيم يا رب الحسين بحق الحسين اشف صدر الحسين بظهور الحجة القائم کوشش کرو اگر سکو تو آمین ضرور رکھنا کہ میرے کول اس تو بڑی دعا اپنے اور تواڈے واسطے کوئی نہیں اگر کوئی ہوندی تے یقیناً وہ بھی منگا اس تو بڑی دعا میں لگدا ہے کہ میں اپنے اور تواڈے واسطے منگ نہیں سکتا تو ضرورت مند ہو تم آمین ضرور رکھنا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم ارزقنا فی الدنیا زیارت الحسین وفی الاخرت شفاعت الحسین اللہم اکتبنا من زوار الحسین وجعلنا من الباقین فی عزاء الحسین اللہم اشرنا تحت لواء الحسین اللہم اشرنا فی زمرۃ الحسین اللهم ادخلنا الجنة من باب الحسين عليه السلام برحمتك يا ارحم الراحمين جتنی ممکن ہے اتنی بلند صلوات تلاوت لگدا تے میں ہے کہ تسی اس اونچی صلوات پڑھ سکدے ہو پانی فرشے ہزار فرشے ہزار تے بنا لے تمام ازادار اور پردیدار جتنی دعاواں تھوڑے سریں دیاں اور تھوڑے ذمہ لگیاں جتنی دعاواں میریاں اور میرے ذمہ لگیاں تمام دعاواں دی مستجابیت دی خاطر جس ازادار دا جو جو پیغام دوجے ازادار دے ذمہ کہ مولا دے حضور پہنچا دے وے اس دی قبولیت واسطے اپنی دعائیں دی قبولیت واسطے واجب سمجھ کے صلوات تلاوت فرما دیو منتقم آل محمد وارث خون حسین ضامن نسل مصطفیٰ ضمانت نسل محمد حقیقی آیت اللہ حقیقی حجت اللہ حقیقی لسان اللہ حقیقی مشیت اللہ حقیقی قدرت اللہ وارث منا الہ الا اللہ وارث انما وارث شبیر وارث تطہیر پاک بی بی دا بے مثل اور بے مثال بچڑا سلطان زمانہ سلطان کائنات دی دل دا آمد دی خاطر جس ازدار دا جتنا دل تڑپ دے جتنا دل مچل دے اتنی بلند صلوات اللہ نہایت وائل ابو الاترام بادشاہ حسین دے ماتمی زدار صدات و غیر سادات ایرہ ستہر شاہد علی اکبر بادشاہ دے طیب و تہر بابے دی طیب و تہر نلین صاف کر کے روزے تھلو رزق اکٹھا کرنا لیں دلی سجد میں اپنا نام درج کرا ہوا ہے کافی تعداد اچ میرے سامنے ازادار صفے آزاد تے موجود ہو یقیناً جڑے سامنے موجود نے ذکر دی کڑی دے نال متصل لو تو تھوڑے تے ویسے بھی ذاکر دا حق زیادہ ہوں کہ پیچھے بیٹھے دوستان اگر دھیان نہ بھی کرن تو تسی ذرا اپنا دھیان عطا فرماوے تاکہ جلدی تھوڑے وقت تر زیادہ پڑھیا جاوے بس ایک عقیدے نال اس اعتقاد نال گفتگو کردے ہیں اس تو پہلے اتنی اپیل کردے ہیں کہ ہر بندے اپنے حصے دا سننا ہے اور اپنے حصے دا بولنا ہے اپنا کام ذرا تسا نال والے بندے دے موڈے تے نہیں چڑھنا اپنا کام کرنا خود دے خود دی وجہ کہ جدوں صفے آزاد تو بندہ اٹھدا ہے نا تو پھر ان دی جھولی خالی نہیں ہوندی جڑا ذکر دی زینت بنیا رہے وہ جھولی خیرات ہوگی اور خواص موجود ہو سادات موجود ہو چنے ہوئے پٹی دے میری نظر دے سامنے موجود ہیں
वो खैरात महदूद नहीं होती, वो खैरात ला महदूद होती। वो खैरात इतनी ज़रूर होती है कि जड़ा आज़ादार शबीर को लो झोली भर के उठे और वो गली दे विच किसे पेशावर मंगते नो अपनी झोली अली खैरात दे कुछ जर्रे अताच करे ते ओ मंगता भी अगे वंडन लग पौंदा। अच्छा बोले हो तुसी और मंगता भी अगे वंडन लग पौंदा। तो तुसी अपने हिस्से का सुन लोगे तो थोड़े वक्त विच मैं बहुत ज़्यादा पढ़ लवा। करीब करीब बिल्कुल करीब इतों करीब लफ्ज़े जी बादशाह किन भोले कि किन दे नाल लगदा है हैं लगा ते बड़े लोगों नाल और लत्था भी बड़े लोगों नाल और पाकिस्तान का माहौल जड़ा है इस ते वैसे शीशा कर दिता है। बंदा शामी बादशाह होंदा ते सवेरे उठदा ते कोई नहीं आंदा ते कोई सुबह बादशाह होंदा ते शाम नू सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि बादशाह शाम नू कैदी हो गए और कैदी सुबह तक बादशाह हो गए। राती बंदा ठीक ठाक सौंदा है सुबह उठता है तो पता लगता है भी हुण इंज नहीं इंज चलना है। ठीक है तो साढ़े अल्लाह इस खिते ते राम करे है तो साढ़े कोल गल लाला नकी नवीद शाह जी इज्जत आले आजादार मेरी करबला दी संगत है तो चलो साढ़े कोल लेकिन अल्लाह विखा शीशा रे खालक आखना यह चाहता है भी जदों मैं इकतदार देवा तो उदो मैं दो चीज़ा वेना जिन्हों देवा साहेब इकतदार मखलूक ते रहम करदा है कि नहीं। तो दूसरी बात मैं ये आना कि जो तू इकतदार आला होवें तो वत मेरी जमीन ते आकड़ के नहीं टुरना सिर सट के रहना है क्योंकि मैं दे भी सकना तो मैं खो भी सकना। अच्छा चलो बादशाही किस वास्ते होंगी तख्ते बाण वास्ते लंबी महलस का वक्त ना रह गया सुबह दे तुसी सफे आजाद मौजूद। बादशाही तख्त वास्ते होंगी तुहानू कोई ऐसा प्राइम मिनिस्टर याद होवे मुल्क पाकिस्तान च रह कि जड़ा होवे प्राइम मिनिस्टर ते साइकिल ते जावे जावे नहीं हो ही नहीं सकता। अच्छा बादशाही होंदी है तख्त ते बाण वास्ते तख्त होंदी है ताकत कि बंदा जिवें चाहे उंज करे। मैं थोड़ा जिहा इत्थों तुहानूं पाकिस्तान विच्चों कढ़ के लै अगे जाना लेकिन अरसा ए वक्त दे हवाले नाल पिछे लै जाना। एक बादशाह है जिस मदीना छोड़ के तो दारुल खिलाफा कूफे ने बनाया दारुल खिलाफा कूफे ने मुस्कुराते रहो गुस्से वाला जड़ा ना चेहरा वह सोहना नहीं लगता फजाल है। दारुल खिलाफा कूफे ने बनाया सारे जाहिर हो सारे जाहिर ये मेराबे मस्जिद और ये पिछले पासे दरबार है और अली रांदे ही मस्जिद है चान अली दरबार अल भी ना जाते ना होने के बराबर बहते सारे फैसले दक्कतुल कज़ा ते करते हैं मस्जिद कूफा दे विच मुख्तस टाइम वास्ते अली मिंबर ते बांधे हैं। मैं हुण इस टाइम कोई आईन पढ़ाण वास्ते और सुनाण वास्ते हाज़र नहीं तो एक रिवायत पढ़ना चाहना इख्तसार ना वो भी हुक्म है थोड़ा पूरी पढ़ी तो बस उतने वक्त जी पूरी पे पढ़ना लाला जी मुख्तस टाइम वास्ते अली मिंबर ते बांधे आन लेकिन एक फ़र्क देने च रखिया है कि मिंबर होर होंदा है और तख्त होर होंदा है।
मिंबर और तख्त दे विच फर्क। लड़ाई तख्त वास्ते होंदी है, मिंबर वास्ते नहीं होंदी। अगर खुश होवो तो मैं कि जुमला आखा चाह और जदों अली बज़ाहिर हाकिम नाई भी ना तो जेड़े बरसरे तख्त हान ओ जदों विखाण वास्ते बरसरे मिंबर होंदे हान तो वत उन्हां दे सामने उठ के कोई बंदा सवाल कर लवे हा तो सवाल मुसलसल होवे आ बे इंड दस इंड दस इंड दस इंड दस जदों दा यारा उस दे हिस्से हो जावण आ तो मिंबर वाले नूं आखणा पौंदा ही भाई मैं तख्त आला मैं मिंबर आला नहीं। पहुंचा सकिया या नहीं पहुंचा सकिया भाई मैं तख्त आला जे गल मिंबर अली पुछनी आ तो अली तू पुछ ले। और फिर अली जो मिंबर ते बैठे अली जो मिंबर ते बैठे अमीर मिंबर ते बांधे पयान तो हर पासे फौज नाफिज आई के माहौल कोई दरम बरम ना हो। मैं हालात नहीं पढ़ सकता जड़े हालात चली मिंबर ते बैठे उदे ना जावा वक्त नहीं। अरब दा बहुत बड़ा खतीब आई जड़ा इतफाकन रोज़ा रसूल दी ज़ियारत वास्ते आया और उस गली च दाखिल होया तो उस गली च खलोते हुए एक बंदे तो पूछया वे दुकाना बंद ने लोग नज़र नहीं आ रहे तो वत भी गलियां च पर है खैर है कोई जंग है जड़ी फैलदी फैलदी मदीने दे विच तक आ गई। उस अगे नहीं जंग तो नहीं एक हकदार नू हक मिलया है तो भाई तुम थानू जिथे लगे भी इतने बोलना चाहिए उ बोल पवे तो जड़ा थोड़ा एक हकदार हक मिले है। मैं गली चाह रहा वहां मैं शाह साहब किबला आखण लाला नकी आके बाकी बुजुर्ग अजादार जवान मेरे मातमी बिरा आखण बयाओ जी मजलिस ते चली तो मैं आप चलो छोटा जहा ताले बिलम हाँ मैं उन्होंने सवाल तो कर सड़न वाला कौन है। अगर किसी ऐसी शख्सियत का नाम आता है कि जिंदे को मिन सीखण नूं लभ सकदा बद मैं शौक ना लौसा और मिन लगे अगर के मेरे ही कोई स्टूडेंट पढ़ रहे बतौरे मिसाल फिर मैं आखसा कि उते अजीज़ हुन तां मैं सुनिया है कोई आलम है ही जड़ा जानन आला होवे तां मैं भी चलदा। और फिर जिले मैं उसनूं सुनन वास्ते आबा सन तो फिर मैं अपने खिताबत वाले सारे कैमरे आन कर देस आन कर देसा और वेखसा बई इत्थे इत्थे फिट हुंदा इस जा नूं इत्थों बेहतर किया जा सकता इस जा ते इत्थे दुरुस्त अल्फाज का चुनाव हो सकता। और मैं इस अंदाज दे नाल सुनन लवत मिजाज रख सी। ए अरब का बहुत बड़ा खतीब आई नाम है जे कोई नहीं दस्या बहुत बड़ा खतीब आई उस हज़रत मालिक तो पूछया कि मालिक गलियां च पारा क्यों है तो मालिक का क्या कि आज मिंबर नू अपना हकीकी वारिस नसीब होया। उसा क्या जड़ा मिंबर ते आ बैठा है उदा इल्म किंदे वांगे तो मालिक का क्या बेशक मुहम्मद वांगे। भाई क्या कहने भाई उसी भाई थकावट महसूस ना कराए बरबानी बेशक बेशक मुस्तफा वांग बेशक दो चार मिनट अगर हो सकते हैं तो थोड़ी की बला लेट कर लवे ठीक बेशक थोड़ी वजह मोहम्मद वान सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। उस अगे वक्त मैं देखना चाहता कि केड़ा है जेड़ा मुस्तफा दी सिर्फ पग दा वारिस नहीं। सुनो यार अगले सुनो तो सही जेड़ा सिर्फ और सिर्फ मुस्तफा दी पग दा वारिस नहीं जेड़ा सिर्फ और सिर्फ मुस्तफा दी हकूमत दा वारिस नहीं ओ नाल नाल मुस्तफा दे इलम दा भी वारिस। जदों मस्जिद दे विच दाखल होया हो रब दा वड्डा खतीब ए पहली ज़ियारत आई वजहुल्ला दी
जड़ी उस करनी है। एक रिवायत निभा रहे वो फिर उत्थे आखिरी जिते दोस्तान कुर्सियां ते मौजूद ने इत्थे वो आखिरी सफ़ा दे विच ना पहले बैठा हो बह के अली दा खिताब सुनिया। तो फिर अली दा कलाम चूंकि कलामा दा इमाम ये रिवायत तुसा किसी होर हस्ती दे नां नाल सुनी है वो मशहूर हस्ती है भी इस हस्ती है फरमाया उस हस्ती दा उस कलाम नहीं ये कलाम इस खतीब दा हा वो मेरा ही कि मैं थो ना लैके तालब इलम सुनावा चाह रहे मैं दुआ च करे आखिरी सफ दे विच तुझे आप मजलसा की हालत वेंदे पे हो जल खिताब होंगे तो पहले जाकर तरले करते उराओ बंदे नहीं होंगे जल्द बंद लुत्फ आन लग पवे बत गली आले मजमा चीर के अगे आते फिर जाकर लड़द भी हूँ ना आओ है नहीं तरतीब फिर आखिरी सफ दे बह के ना उस अली का कलाम सुनिया और बाखुदा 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 पहले पांच मिनट अली कलाम फरमाया तो इतना जोश न उठाया इतना जोश न उठाया जोश इतना हाई कि जड़ा सिर आला अमामा हाई होता इलम दी निशानी वो अमामे दे पेज खोल के गल चौंदे गए तो सफ़ा अबूर करदा आया सफ़ा अबूर करदा आया सफ़ा अबूर करदा आया एडे स्याणे दना पढ़े लिखे माहौल जुमले की कीमत तो चाहती अगर थोड़ी नीयत हो दुआ करन ते तो मैं नीयत की बैठा दुआ ले लवा है सफ़ा चीरदा चीरदा आ के बिल्कुल मिंबर दे करीब उस लकड़ी दे मिंबर नो बोसा दे के आख्या ससा बिन सुहाने अबदी दा दिल नहीं पिया करदा आखिरी सफ विच बह के कलाम सुने हा कलाम खत्म होवे आ मुबारक ता बनदी हाई ए असलूबे खिताबत दे खिलाफ है लेकिन मैं रह नहीं सकिया अली दे कलाम दे दौरान मिंबर तेन चुम के मुबारक दे नाम मुबारक हो भी वारस नसीब हो गए भाई क्या कहने जनाब ठीक हो जी बलवदे मुबारक हो सहसा बिन सुहाने अब्दी सहाबीए अमीर अल मोमिनीन ठीक है अली प्यार फरमाया और अली इन सारे असहाब नू लेके दारुल खिलाफा बना लिया तूफान बड़े हकायक ने उदे न जावा ये तू शाम नेड़े आई शाम दे हाकम आख्या अपने दरबारी नू उस आख्या बई ये तू कूफा नेड़े मदीना ते दूर आई जरा इतू गल दा ढेर पता लग सकदा जा पता कर अली हकूमत किवें चला रहे उहदे दरबार दे विचों एक बंदा उठिया मैं जिस लहजे का खतीब हाँ पंजाबी लहजे का उस लहजे नाल ही पढ़दा तुसीं महसूस हो जाओगे मैं दुआ कर लो दरबार दे विच एक बंदा आई हो सकिया अगर जान बख्शी करें तो गल मैं तेन दस सकूं किवें हो सकिया मेरी मासी रांदी कूफे खाला या जदीद जबान इस्तेमाल फरमा लो जड़ी भाई और आके हैं मेरी खाला रांदी तो मैं कजना नू मिलन मसेरा नू मिलन पिछले दिन च गया आई तो तीन दिन मैं कूफे रहा तो तीन दिन दे विच एक एक घंटा मैं मस्जिद जांदा रहा उस आख्या जड़ी मेन चाहिए वह अंदरू कड जड़ी मेन चाहिए वह अंदरू कड जड़ी मेन चाहिए उस आख्या जे सच्ची पुछना है तो वत अली दा तर्जे हकूमत वेख के बंदियां नू नबी दा जमाना याद आ गया काके शरी ठीक हो बलबद हो मैं आख्या तुम कैनेडा हो आगे वापस चलो मौला दी अमान चो बिस्मिल अच्छा जी उस फिर बंदा टोरिया उस बंदे चौबी घंटे खत्म जी मैं कुछ ना पढ़ सकिया सैयद दे हुकम ते फजाइल दे दो जुमला कुछ ना पढ़ सकिया तबरकन एक जुमला मैं साहिबदा ते जाऊँ तबरकन ये तेरी है पलक सज जावे तो मैं गया उस दरबार दे विच वेख्या भी अली किले जांदा है अली जांदा कोई ना अली मस्जिद चलांदे दिहाड़ी बंदियां नाल मुलाकात करदे आ ते राती उंदे नाल करदा आई जिहदी सिफात दा मजहर आई
जिंदे रहो जी। या अली बात शहनशाह मालिक उनके नाल कलाम करदा ही जी दी सिफात दा मजहर है। और जिक्र अली दी इबादत वेखी अगले दिन अली दे फैसले वेखे तो खजूर दे बने हुए सतून हन पिलर जिदे उत्ते छत आई खजूर दे पिलर नाल लग के अली नूं वेदा पिया कलाम ने कीता ना अमीर दे नाल कलाम फरमाया तो 24 घंटिया बाद रह ना सकिया। मैं जुमला बड़ा प्यारा लगता सही मेरा मातमी वीर मैन वीर बड़ा प्यारा लगता है जरा हूँ पढ़ुआ चेहरा ए मुर्तज़वी वेख के उस आख्या या अली आया किसे होर काम आई हूँ रह नहीं पा सकता हूँ तेरे नाल गल करा चा केड़ी वैसे या अली तेन बड़ा वल आ तू गैरां नूं पल्ले च अपना कर लेना गैरां तू अपना कर लेना या अली बस बिस्मिल्लाह या अली हाँ तेरा जात भी बदल गई मेरी हकीकत भी बदल गई हाँ तेरा जाना भी ओदे दरबार चे ते पढ़ने भी तेरे फजाइल ने और अंजाम भी मौत है। मैं एडा सस्ता सौदा नहीं कीता अगर गर्दन कटवाण दे बदले इश्के मुर्तजा नसीब हो जावे तो मैं नसला तेरे ते कुर्बान करा प्यार ते महसूस करो नैजुल बलागा खला पढ़दा नैजुल बलागा जड़ी पढ़दा खलो चेहरे अल वेख्या जगह या अली हकूमत होंदी है तख्त वास्ते जंगो जिदाल होंदा है तख्त वास्ते पुत्र प्यो दा नहीं बनदा प्यो पुत्र दा नहीं पढ़दा कतलो गारत होंदी तख्त वास्ते या अली की है तख्त बंद ही नहीं कबूल फरमैसो जी कबूल फरमैसो तख्त बंद ही नहीं या अली मस्जिद की चटाई ते बैठा रहना है मुख्तस टाइम खुतबा मिंबर ते पढ़ के मस्जिद की चटाई ते जमीन ते दरी पा के चटाई पा के जमीन ते क्यों बन्ना है जमीन ते क्यों बन्ना है। मैं लगता है कि इस मजमे दे विच जल्दी समझ आ जाएगी क्योंकि दोस्तान कुर्सियां ते बहण वाले भी मौजूद ने मिट्टी ते बहण वाले भी मौजूद हैं दोवें तबके चुके मौजूद हो तो मैं सारियां नूं गल समझाणी सौखी हो जाएगी इस माहौल दे विच आसानी वास्ते तो मैं इस वास्ते करके चाहिए कि मैं अमीर दे कलाम दा एक जुमला च पढ़ा नैजुल बलागा खला पढ़दा कलाम अमीर अल मोमिनी या अली तू मिंबर ते नहीं बांधा वो भी झट बांधना है व तख्त ते नहीं बांधा मस्जिद दी चटाई ते क्यों बांधना है। अली दे शियां अगर कल तक नहीं रज्जत दे जमाने ते नाज करो ना अल्लाह कैसा इमाम अता कीता है खुदा गवाए वत भी शुक्र थोड़े कमालात फजाइल अली दे ढेर ने वस्फ अमीर दे ढेर ने जगह या अली मस्जिद दी चटाई ते बांधना है जमीन ते बांधना है तख्त ते क्यों ने बांधा। अली फरमाया मैं मुस्तफा तू सुनिया हाई पैगंबर फरमाया हाई जेड़ा जमीन ते बांध है ओ ढांदा नहीं परखा बुलंद हो गया है तो बिस्मिल्लाह तरले नल केड़ी दाद होंदी धक्के दी तो कोई दाद नहीं ना भाई ना जमीन ते बांध है ओ ढांदा जड़ा जमीन ते बांध है तकबल अल्लाह या अली बात जी जो उतरा है जो काबा में वरना अली तो भी घर में उतार सकता है। जमीन और गैर मुस्लिम आखण ते मजबूर हो गए इतने भी अलग अलग रस्ते हैं एक है दुश्मन एक है गैर गैर होर होंदा है हाय गैर होर होंदा है तो दुश्मन होर होंदा है गैर मुस्लिम आखण ते मजबूर हो गया है कि कायनात च वाहिद काजी अली है कि जेड़ा अपने अदल दी वजह तू कतल होया कैसा काजी अली
कैसा काजी अली लगी हुई जरब तड़पदा होया हैदर पुत्रां दे हत्थां ते तड़प तड़प के त्रै बरी अली आखिया मैं गरीबा मैं ज्यादा पढ़ गया मैंने सास मेहरबानी अच्छा कीता ने शोरा मैं गरीबा ओन भाई थोड़ा जहा इको डिले हल्का दे ओपन मॉल मैं गरीब अली दे वड्डे मसाहिब मैं कोई मजमून बनने का वक्त ना रहे मैंने दे हुक्म ते मजलिस फजाइल दी पढ़ ली मसाहिब एक चुम तेरी अख सिज जावे बस मैं गया मैं गरीब तुझे समझ दे उन्नी नू जरब लगी किनू अली दुनिया तो टुरे ये अली दा मसाहिब मैं अपने हाणिया नू मैं अपने नौजवान भाइयों नू अपने मातमी संगत नू अक्स नैजुल बलागा पढ़िया और शरा नाल पढ़े शरा नाल उहदे विच नोह है अली कदर आले बंदे नू खा जान मैं पढ़दा एक जुमला रात दा वक्त अलादी नवी शादी रात दा वक्त अली सराज जांदे आन जदों हाकम कूफा हन पर खूह दे विच ना अली खूह दे पानी विच मुँह पा के गल्लां करदा वह जुमला जड़ा मेरे कलेजे नू हथ गद्दा पता नहीं थोड़े हाँ ते किवें लग सी खूह दे पानी विच मुँह पा के अली रो रो के आदाई पानी अद्धी रात ले मेरे दर्द सुनन आला कोई नहीं अली दे ओ मसाइब ते तलाश कर अल्लाह सुमातमी नु सेहत दे मेरी दी दुआ सी मिलाई ने अली दे ओ मसाइब ते तलाश कर जड़े मसाइब ते अली वीरा खुद रोंदा आप वेण करके अपना नोहा पढ़ पढ़ के खुद रोंदा जुमला पूरा च करा पानी च मुँह पा के आदाई पानी जमाना सुता पिया है अली नूं अद्धी राती नींदर नहीं आउंदी क्योंकि जो बिस्तर ते लेटा ना ते वत जिहड़ा बंदा लेटदा है और रात दो त्रै वारी पहलू तब्दील करदा है जदों अली पहलू तब्दील करे अली नूं ओह याद आउंदी है जिहड़ी पहलू तब्दील नहीं कर सकदा मकतले अमीर अल मोमिनीन ते अशरा नहीं अशरे पढ़े जा सकते राज मकतले जड़ी थोड़े बेच साडे पढ़ी रही बरियां पईयां कुतंबा खुदा मैं वैण अली दा पढ़ा चा पानी में नींद नहीं आउंदी मैन खा जांदा है जदों पढ़ा बा खुदा ए मेरे इत्थे हथ गद्दा है पता नहीं थोड़े हाथ किवें लगे पानी दे विच हैदर मुँह पा के आदे हन पानी जमाना सुता पिया है अली नूं राती नींद नहीं आउंदी पानी अद्धी रात ले जंगल चा के मैं तेरे नाल गल्लां करदा पानी दर्द खा गया है इस जमाने हैदर दी कदर नहीं कीती केड़ा दर्द इस गल दे विच अमीर दे सवैण दे विच केड़ा कर बे वेख लीए तेरियां कदरां आले मौजूद ने मौला वेखो ये थोड़ी कदर आले मौजूद ने यह भी छुट्टी अपनी फैमिली नाल गुजार सकते हैं लेकिन मौला इन्ना सफे आजाद आके तेरी औलाद दे गम में गुजारी ये तेरी कदर आले मौजूद ने अली दा वादा है जड़ा ओदी कदर करे ओदियां कदरां रखता कल्ले नो आए धियां लैके आयो अव्वल अल मजलूम दा तर्जमा करदा सलाम करूँगा जनाब हाय जख्मी अली जरब लगी हुई अली नूं हाय सौखी निकले आंसू चाहिदा यो आ गए मुतमिन पुत्रां हत्थां ते चाया मुसल्ले समेत अली नूं चाया ना सैयदादा त्रै वारी एहसास विच मेरे कण विधवा फरमावे त्रै वारी अली तड़प के फरमाया मैं गरीबा जड़ा अली दी गरीबी ते हाय ना कर सके बंदा बड़े जिगरे दा मालक है यार मैं गरीबा मैं गरीब हाँ मैं गरीब हाँ मैं गरीब हाँ सलाम करूँ आख्या मजमून का वक्त नहीं जल्दी हाय करो ते इत्थे बैण करा पुत्र मुँह ते मुँह रखिया बाबा बाबा तेरा हसन जिहा पुत्र है बाबा तेरा हुसैन जिहा पुत्र बाबा तेरा अनफिया रंगा पुत्र जिंदे ते थुआन सन चोखे माण
बाबा तेरा अब्बास तेरा पुत्र। बाबा पहले चौक जो तेरे शियां तेरा कातल नप ले, अली अद गरीब हसन मुँह ते मुँह रख के आदे हा बाबा जारे च बुझी हुई तलवार आई ते कुत्ते मारिए दूआ हथा नाल जख्म बड़ा गहरा हुई। बाबा जरब था दरा दी जरब था दरा दी उतरा दे हाथा ते तड़प तड़प के हैदर फरमाया जरब दा दरद नहीं मेरे जिगर च दरद है। मैं जन्नत च रोना है, मैं माशरे च रोना है, मैं नूर दे मिंबर ते रोना है। पुत्र मुँह चमकिया दिन अल्लाह भावें तू क्यों रोसे साडा अमीरे जहां बाबा ओ अमीरां दा अमीर बाबा। मैं बद दोहरावां इह जुमला तुहाडे कण ओ अमीरां दा अमीर बाबा तू क्यों रोसे तलब मेरी है जो साजी हाय कर लो ये भी तलब है जो सीने तई हद सौखा जावे क्यों रोसे अमीरां दा अमीर बाबा। पूरियां अखां खोल के हसन अल उंगली करके हैदर फरमाया हसन अजय मैं ना रोवा अजय मैं वैन ना करा तू ते मौके दा गवाह है तू ते आप वेदा पिया है मैं एडा गरीबा मेरी अखी दे वे दिया रब दे लोग मेरी बदूल नो मार दे रहे चिया वे माता मला हाथ पड़ा तेरे मजहब की वड्डी इबादत या हुसैन तो बाबा जान की वजह तू किसे मजमून च हाथ नहीं पाया तुसी आप जान दे मैं एडा गरीबा मेरी अखी दे वे दिया रब दे लोग मेरी बदूल नो मार दे रहे। अली फरमाया मैं छुड़ा नहीं सकिया। बहुत बड़े मसैब खां बिरादरे अकबर जनाबे मलक अली रजा खोखर साहब मेरे पिछू ना नौकरी करनी आई दो साल पहले दाऊद खेल इस जुमले ते मेरा दामन न पियो ने मैं मुड़ के वेख्या के गुलाम बाज एक वैन मेरे अलू कर मैं क्या फरमाओ उन्हें गया अली पुत्रा दिया हद्दां ते तड़प के फरमाया हसन मैं जेड़ा गरीब हाँ आओ मेरा कातल रसिया गिरफ्तारे जिन्ना बतूल नो मारिया हा वो सारी जिंदगी मेरे सामने हसदे आसद गया दया न बदले पूरे हो गए तू सड़िया मर्दा नो मारिया। कोई है जड़ा त्रुटे हद का मातम कर लेता हो। एक रिवायत बहुत बड़े मसैब खान अरब दे विच उन्हां दी पढ़ी हुई मकतल राय दे अब्दे सैयदा अलकाबी खुदा बड़ा मुतवसल आदमी है जनाबे सैयदा दे नाल मैं हुन अंदर एक जुमला पढ़दा आलमे खाबिर अमीर अल मोमिनीन मिल पे इको जुमला पियादा अमीर दे कदमा ते हाथ रख गया दे मौला तुसी नबियां दे मुश्किल कुशाओ मौला तुसी वलियां दे मुश्किल कुशाओ मौला मैं दसना चाहना लोगों नू जो अली मेरी वजह तो ना रुको है तो कोई मसला नहीं अली कितना बड़ा मुश्किल कुशा मौला थोड़ा अपना फरमान और नबी तस्दीक फरमाई जो हार दी मदद अली छुप छुप के कीती और मुस्तफा दी सामने आके या अली कोई ऐसी मदद मुनफरे दसो जेड़ी मदद थोन भुली ना होवे। अली आलम दे गल आके फरमाया एक मदद दे जेड़ी कफर च ना भुली जेड़ी कबर च ना भुली मिंबर में छोड़न आला जिदा हाथ बनया मातम वसदे मेरे अलवे गया नोहे वैन बगैर इथा ही तेन सलाम प्या करदा एक मदद दे जड़ी ना कफन रे भुली जड़ी ना कबर रे भुली ओ केड़ी मदद दे अली फरमाया ओ मदद दे जड़ी मैं कर ना सकया मौला ओ केड़ी मदद दे जड़ी तुसा ना कर सके अली फरमाया मेरे शिया नु दसी मंगण अली नबी दी धी आई मंगी उस वेले हाजर जदों बलदा होया ताग बतूल दे आया पीछे पत्थरां दी दीवार आई आदे रे बिनते सरवर आई त्रै वारी आ गया हसया अली मदा आदी आई हैदर जल्दिया त्रोट पसलियां गईया मैं उजड़ी दिया मेरा मोहसिन कता
मैं पहले भी वादे तू 5-6 मिनट ज्यादा पढ़ गया, इजाजत दियो। अच्छा नहीं ठीक, अच्छा नहीं बाबा जान बात पे पढ़ है, उन्होंने कदमा ते हाथ रख। मैं वादे तू थोड़ा ज्यादा पढ़ गया, इन्होंने हुक्म की वजह एक वेण मैं कर देना, इतना ही रुक के कर देना। रोन वाले लोग ईरान दे बहुत बड़े मसाइब खा, आगा मोमनी बहुत बड़े मसाइब खा, मैनू अज ती गल कल वांगू याद है। मैं ना सुना सकिया किसी भी मेंबर ते इत्थे पढ़दा खलोता शायद पहली या दूजी बार। आगा मोमनी कुम पे पढ़दे आ, कुम पढ़दे आ, उन्हें जुमला इरशाद फरमाया ते लोगां उठ के दीवारां ते टकरां मारियां। आगा मोमनी फरमाया मैदाने माशरे बतूल दे कतल दे त्रे वखरे गवाए, मैं खुद खतीब आई खतीबे मसाए भाई सोचता रह गया जो त्रे वखरे गवाए केड़े पढ़दा है मम्मी ते मक्तल पढ़ी होइए। जदों ना लफ्ज़ दोहराए बा खुदा है लोगा टकरा मारिया, ओना क्या त्रे वखरे गवाह तुसी भी सवाल करो जो तीजा गवाह पढ़ लवा मत मातम करे आए। ओना फरमाया पहला गवाह ओ दरवाजा जिन्हों अग लाई ने जड़ा कर सकता है मातम, दूजा गवाह ओ लोहे दिया मेखा जड़िया बतूल लगिया, केड़ा शीए जड़ा हाथ रखता है ते मातम नहीं कर सकता। ओना फरमाया त्रीजा गवाह ओ पत्थरां दी दीवार, हुण इजाजत दियो ते रिवायत पढ़ा चा हाथ चा के दसो मातमिया पढ़ा चा रिवायत सारियां दी इजाजत है। ओ सैयदज़ादिया जे मातम करना ने ते मेरे अल वेख आया 300 बंदे रल के एडा जोर दा धक्का मारिया अली दे घर दी पूरी दीवार गिर गई, थल्ले दीवार गिरी उत्ते बतूल गिरी उत्ते दरवाजा गिरिया मेखा बतूल लगिया। कोई नहीं होशिया जड़ा हाथ रख दे ते मातम ना कर सके, थल्ले पत्थर उत्ते सैयदा उत्ते दरवाजा उत्तू फौज लग गई। थल्ले तड़प दी आई आदी आई या अली मेरा बाबा कोई नहीं, आदि हैया अली मेरा भिरा। लिल्लाहि व इलैहि राजिऊन रजन बे कदाए व तस्लीम मल्ले अम्रे।